इस मशीन में दिक्कत है 4C का, बाकी चूहा ने पूरी तरह से तार को पूरा जोड़ डाला था और तार को हमने जोड़ दिया है। ये वॉशिंग मशीन चल रही है, पानी ले रहा है और इसका जाली भी ब्लॉक था, दिखा सकते हैं इसका जाली भी ब्लॉक था, इससे पानी प्रेशर से नहीं आ रहा था, तो जाली भी साफ कर दिया है।